बस बस बहुत हो गया घूमना फिरना। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं हूं आपके साथ प्रभाकर एंड आप देख रहे हैं योर प्रभाकर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा NS200 की जो इंजन से एनोइंग साउंड आता है कभी कभार, उसके ऊपर मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कि मैं मेरा NS200 को परचेस किया था 2 अगस्त 2017 को। लगभग 1 साल से ज़्यादा हो गया मेरा NS200 को राइड करते हुए। NS200 से जो कभी कभार एनोइंग साउंड आता है वो कहाँ से आता है उसके बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों मेरा जो NS200 है वो 2017 मॉडल है, वो BS4 होने के कारण NS200 का जो एनोइंग साउंड है मुझे बहुत ही कम फील होता है। कुछ दिनों से मेरा NS200 से एनोइंग साउंड मुझे फील हो रहा था, तो मैंने सोचा ये कहाँ से आ रहा है। तो मैंने इसको देखा कहाँ से ये साउंड आ रहा है, तो मैंने सोचा चलिए इस बारे में एक वीडियो बनाया जाए ताकि आपसे भी शेयर किया जा सके। अगर आपका NS200 पे एनोइंग साउंड आपको फील होता है, सबसे पहले आप फाइंड कीजिए कौन सा प्लेस से ये साउंड आपको लग रहा है। साउंड आ रहा है इसका मतलब ये नहीं कि आपके इंजन से ही साउंड होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ BS4 मॉडल होने के कारण इंजन का जो नॉइज़ है बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। इस पर होता नहीं है ये मैं नहीं बोलूँगा, कभी कभार तो फील हो सकता है पर बहुत ही कम है। तो अगर आपको एनोइंग साउंड फील हो रहा है, सबसे ज़्यादा जो टारगेट पॉइंट है वो है आपका चेन का जो लुब्रिकेंट है बहुत जल्दी सूखता है एंड चेन ढीला होने के कारण इससे साउंड आता है। एंड सेकेंड जो प्लेस है जहाँ पर आपको फाइंड करना है वो है मफलर, एग्जॉस्ट। तो एग्जॉस्ट का जो इनर पार्ट है, कोई मेटल पार्ट अगर अंदर से टूट गया तो वो वाला मफलर का वॉल में अगर लगता है तो वहाँ से एनोइंग साउंड आता है। तो ये आप जान लीजिए। एंड जो मेन पार्ट है वो है इंजन। तो इंजन के ऊपर हम आते हैं। मैंने मेरा NS को मैंने पहले ही बताया था 1 साल से ज़्यादा हो गया मैंने मेरा NS को राइड किया। इंजन का जो रोटर है उस पॉइंट का जो मोलीकोट है वो सूख जाता है, तो उसकी वजह से भी नॉइज़ आ सकता है। मेरा तो वही हुआ था, मेरा मोलीकोट पूरा सूख गया था। तो मैं आपको अभी बताता हूँ NS200 का जो इंजन है उसका जो मैग्नेट साइड होता है, आप इस वीडियो पर देख सकते हो। ये मैग्नेट साइड को आपको खोलना पड़ेगा। आप मत खोलिए, आप सर्विस पे ले जाइए। आप सिर्फ जान लीजिए ये वाला पार्ट को खोलना होता है। एंड देन यहाँ पे रोटर है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो रोटर को वो लोग निकालेंगे एंड रोटर को निकालने के बाद यहाँ पर मोलीकोट को अप्लाई करना होता है।
मोलिकोट ग्रीस टाइप का होता है व्हाइट कलर का, यहाँ पर लगाने से इंजन का जो नॉइज़ है बहुत हद तक कम होता है, ठीक है। तो इंजन का नॉइज़ ऐसे आप रिड्यूस कर सकते हैं। तो अगर आपका NS200 पे नॉइज़ आ रहा है तो आप पहले फाइंड कीजिए वो चेन से आ रहा है, मफलर से आ रहा है या इंजन से आ रहा है, ठीक है। तो ये आप पहले फाइंड कीजिए, तो ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सकता है सॉल्यूशन का। तो अगर आपका चेन लूज होता है, फिर से बता देता हूँ, तो इंजन का नॉइज़ आता है, आप लुब्रिकेंट यूज़ कीजिए। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ 400 किलोमीटर पे आप चेन को लूप कीजिए ताकि नॉइज़ कम आ सके। एंड चेन का जो टाइट है वो आप ठीक ठाक देख के रखिए ताकि ये ढीला ना हो, ठीक है। एंड देन आपका जो मफलर है वो भी आप देखिए वहाँ से नॉइज़ आता है कि नहीं। एंड मफलर के अंदर कोई मेटल पार्ट अगर टूटता है तो भी बहुत बहुत एनोइंग सा साउंड आता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इंजन का सोल्यूशन मैंने आपको बताया। पहले आपको इंजन का मैग्नेट साइड को ओपन करना पड़ेगा, देन रोटर को निकालना पड़ेगा, उसके बाद आप मोलिकोट को अप्लाई कीजिए, ठीक है। तो ये रहा इसका सोल्यूशन। मैं आपसे और एक बात शेयर करना चाहता हूँ, मैंने फिलहाल मेरा NS200 पे मोतुल का जो इंजन ऑयल आता है, मोतुल 7 वॉल्ट 0020W50, वही मैंने अप्लाई किया मोतुल का इंजन ऑयल NS पे। तो बहुत जन कमेंट करके मुझे बोल सकते हो भाई मोतुल 7100 से 300 भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, वो यूज़ करना चाहिए था। तो देखिए दोस्तों, मोतुल का जो 7100 जो ग्रेड जो आता है, ग्रेड के साथ आता है 20W50, वो बजाज का इंजन ऑयल के साथ एकदम मैच करता है, इंजन के साथ प्रॉपर मैच करता है। तो वही बेस्ट होता है इंजन के लिए। तो इसलिए मैंने मोतुल का वो वाला इंजन ऑयल को मैंने यूज़ किया। हो सकता है इन फ्यूचर मैं 300V को भी यूज़ करके देख सकता हूँ, पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, अगर आपका NS न्यू है तो आप फर्स्ट या सेकंड सर्विस पे कोई भी मोतुल का इंजन ऑयल आप उस पे ना डालें। बजाज का जो स्टॉक इंजन ऑयल है वही उस पे यूज़ कीजिएगा। तो अगर आपका थर्ड सर्विस हो जाता है या थर्ड सर्विस पे ही आप मोतुल के इंजन ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। इस नोट पे मैं आपको और एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप मोतुल का इंजन ऑयल यूज़ करते हैं तो आप बार बार से इंजन ऑयल को चेंज मत कीजिए। I mean, अगर आप मोतुल का यूज़ करते हैं तो ऑल टाइम आप मोतुल का यूज़ कीजिएगा। एक बार मोतुल, एक बार बजाज, एक बार कैस्ट्रॉल या कोई भी ब्रांड का XYZ आप यूज़ मत कीजिए। जो ब्रांड आप पहले यूज़ करते हैं तो वही आप यूज़ कीजिएगा। देखिए दोस्तों, मेरा जब इंजन न्यू था तब फर्स्ट, सेकंड या थर्ड सर्विस पे मैंने बजाज का इंजन ऑयल यूज़ किया था। एंड अभी से फोर्थ सर्विस से मैं मोतुल का जो इंजन ऑयल है वही यूज़ करूँगा। ऑल टाइम अभी मैं मोतुल का यूज़ करूँगा, ठीक है। तो आपको भी मैं बताना चाहूँगा, आप जो भी इंजन ऑयल यूज़ कीजिएगा एक ही यूज़ कीजिएगा, बार बार चेंज मत कीजिए। मोतुल का इंजन ऑयल डालने के बाद मेरा इंजन का स्मूथनेस बहुत ज़्यादा लगा, इसलिए मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। तो अगर आपको अच्छा लगे तो मोतुल यूज़ कर सकते हो। दोस्तों और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि आप जानते हो मेरा NS का 1 साल से ज़्यादा हो चुका, तो मैंने इस पर जो कूलेंट है उसको मैंने पूरा ड्रेन करके बजाज का कूलेंट को यूज़ किया। इन फ्यूचर यहाँ पर जो मोतुल का येलो कूलेंट आता है वही मैं यूज़ करूँगा। आशा करता हूँ इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना भूलना। तो फिर मिलता है अगले दिन अगली वीडियो पे। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।